हेलो दोस्तों, आज हम आ गए हैं हमारे एक दूसरे पोल्ट्री फार्म पे, जिसमें आज ये 5-7-6 दिन का बच्चा है। और इसका मैनेजमेंट देखो, इधर की साइड का पर्दा पूरा बंद है और इधर की साइड का पर्दा 2 फुट 3 फुट ऊपर से खुला है, 4 फुट नीचे से बंद है। ऐसे ही रखना है आपको भी सभी को। ऐसे क्या होता है कि अगर सीधी हवा लग जाती है या फार्म के अंदर कोई भी प्रॉब्लम परेशानी आ जाती है तो अपने नुकसान हो जाता है फार्म के अंदर डायरेक्ट हवा लगने से। और ये देखो, पानी के बर्तन देखो, आप दाने के बर्तन देखो, नीचे का लीटर देखो, बिल्कुल बुरादा होना चाहिए, 2-2 3-3 इंच। और रात को फार्म के अंदर भट्टियाँ वगैरह भी चलती है हमारे। ये गैस वाले बुल्डर बना रखे हैं, इलेक्ट्रिक बुल्डर। ये ऐसे होते हैं, देखो ये रात को जलते हैं, फार्म के अंदर टेम्परेचर बना के रखते हैं। और ये हमारी कंपनी का फीड है, ये देखो स्टार्टर 2 नंबर फीड है। तो दोस्तों, इसके अंदर अभी थोड़ी साउंड की प्रॉब्लम हो गई है, जुकाम लग गई है बच्चे के अंदर, तो हम इसका ट्रीटमेंट करेंगे। बाकी हमने इसके अंदर अभी थोड़ा चला भी रखा है ट्रीटमेंट। बाकी स्प्रे वगैरह भी हमने चालू कर दिया है। हम इसको 1-2 दिन एंटीबायोटिक देंगे, कफ सिरप देंगे, इसके बाद हमारा एक काम बच्चा सही हो जाएगा। क्योंकि हमने हर बार ऐसा कोई प्रॉब्लम आ जाता है तो यही सॉल्यूशन किया हुआ है। और ये हमारे फार्मर है राम सिंह जी, जो हमारे साथ लगभग साल भर से काम कर रहे हैं। राम सिंह जी, आपको कैसा लग रहा है हमारे आईबी कंपनी के साथ में जुड़ के? नमस्कार सर। जी नमस्कार। आपकी कंपनी से जुड़े आज साल भर हो गई। जी सर। और बहुत अच्छा रिजल्ट है हमारी आपकी कंपनी का। जी सर। कितने हज़ार बच्चों का फार्म है आपका? सर जी, हमारे फार्म में 5,500 के लमसम बच्चे आते हैं। जी जी जी। और 5,500 में हमारे को ये मान के चलो आप 1,80,000 रुपये, कभी 2 लाख रुपये जी बेच पे मिल जाता है। तो बढ़िया पेमेंट मिल रहा है, बढ़िया पेमेंट आप मिलता है। संतुष्ट हो आप आईबी कंपनी से? जी सर। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया है जी। और ये हमारा पोल्ट्री फार्म है, इसका थोड़ा मैनेजमेंट वैसे हमने बहुत बढ़िया करा रखा है और इन्होंने भी कमी नहीं रखी है, पूरा मैनेजमेंट है। नीचे लीटर वगैरह बहुत बढ़िया कर रखा है, और बढ़िया करोगे तो बढ़िया पैसा मिलेगा सर, हमारा तो कहना यही है। तो दोस्तों, आप बढ़िया तरीके से काम करो, हमारी कंपनी के साथ काम करो। हमारे चैनल को देख के आपको जो भी परेशानी आती है हमें बताइए, हम आपकी समस्या का सॉल्यूशन करके देंगे, ये हमारा वादा है सर आपसे। तो दोस्तों, धन्यवाद सभी को। और आपको कोई समस्या हो तो हमें बताना, हम आपकी सहायता करने के लिए तैयार है। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। आपको जो समस्या है वो बताइए, हम आपको सॉल्यूशन करके देंगे। धन्यवाद।